अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि एक एम्पलीफायर में साउंड हमिंग को हम किस तरह ख़त्म कर सकते हैं। साउंड हमिंग की कई वजूहत होती हैं, लेकिन इस एम्पलीफायर में हम एक चीज़ की तब्दीली करके साउंड हमिंग को ख़त्म करेंगे। तो इस वक्त इसमें 7805 का इस्तेमाल हो रहा है 5 वोल्ट बनाकर MP3 को चलाने के लिए। इसको हम निकाल देंगे और इसकी जगह हम इस्तेमाल करेंगे मोबाइल चार्जर जो कि 2 एम्पेयर का है। इसको लगा के हम एम्पलीफायर में साउंड हमिंग को ख़त्म कर सकते हैं।